अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये कटर मशीन है जी, वेल्डिंग जो डोर कर रहे थे, आपको बाकी वीडियो मिलेंगी इंशाल्लाह। ये चेक करो, ये गेट जो है ना, ये तमूर वेल्डर ने बनाया है, तमूर ने। ये ग्राइंडर पड़ा हुआ है, अभी ग्राइंडर नहीं लगाया, बाकी वेल्डिंग समझ लो भाई। ये गेट जो है ना, ये इतना बड़ा गेट नहीं है, क्या पता आपको कन्फ्यूजन होगी। और यहाँ से दो पार्ट हैं इसके, ये दो पार्ट होंगे। और यहाँ लगेगा कुंडा, एक कुंडा लगेगा नीचे को, जो स्वाइप करेगा नीचे को। वो कुंडे की बात कर रहे थे, ये बनाया कुंडा, हाथ से बनाया कुंडा। ये चेक करो कैसे स्लाइड हो रहा है आगे पीछे बिल्कुल इजीली। ये हाथ का बना हुआ है, कोई कंपनी ने नहीं बनाया, किसी ने बनाया, ये इसी ने बनाया है, तमूर ने। वेल्डर है ये। वाह जी वाह।